Hello students, very warm welcome to our online class once again. I am Braj Mohan Tiwari, your English teacher. Today I am going to teach you English Literature Unit 1 Section 3, and the title of the poem is The Echoing Green. But before start my teaching, I would like to give you brief introduction of the poet. This poem is composed by William Blake. William Blake was an English poet, painter, and printmaker. He was born on 28 November 1757 and died on 12th August 1827. Largely unrecognized during his lifetime, Blake is now considered a seminal figure in the history of the poetry and visual arts of the Romantic age. In this poem, William Blake talks about merry sounds and images of spring that accompany the children playing outdoors. Then an old man happily remembers when he enjoyed playing with his friends during his own childhood. The last stanza depicts the little ones being weary when the sun has descended and going to their mother to rest after playing many games. इस कविता में विलियम ब्लेक ने बसंत ऋतु की छवि का वर्णन किया है। हरे भरे खेत और मैदान का वर्णन किया है जहां बच्चे बड़े ही आनंदपूर्वक खेल रहे हैं। बच्चों को खेलते हुए देखकर इस कविता में कवि ने मनुष्य के जीवन के चक्र का भी वर्णन किया है। मनुष्य का जीवन बचपन से आरंभ होकर बुढ़ापा तक पहुंचता है। उन तीनों अवस्थाओं का भी वर्णन इस कविता में कवि ने किया है। जब बच्चे हरे भरे मैदान में खेल रहे होते हैं तो वहाँ पर एक बुजुर्ग व्यक्ति आता है और अपने बचपन की याद करता है जब वह अपने साथियों के साथ खेला करता था। The last stanza depicts the little ones being weary when the sun had descended and going to their mothers to rest after playing many games. और जो अंतिम छंद है इस कविता का, उसमें सूर्य ढल रहा होता है, बच्चे थक जाते हैं और अपनी माँ के पास आराम करने के लिए खेल समाप्त करके घर की ओर चल देते हैं। यह कविता 10-10 पंक्तियों के 3 छंदों में बटा हुआ है, जिसमें कवि ने बड़े ही मोहक अंदाज में हरे भरे खेत और मैदान तथा बच्चों के खेल और बुजुर्गों द्वारा उनके खेल का अवलोकन करने का वर्णन किया है। Let us start now. The sun does arise and make happy the skies. The merry bells sing to welcome the spring. The skylark and the thrush. The birds of the bush sing louder around to the bell's cheerful sound, while our spots shall be seen on the echoing green. कवि कहता है कि सूर्य उगता है एंड मेक हैप्पी द स्काइज, और चारों तरफ खुशहाली आ जाती है। सुंदर घंटियाँ बजने लगती हैं बसंत ऋतु के स्वागत में। स्काई लार्क और थ्रश नामक पक्षियाँ जो झाड़ी में फुदकते हैं और गीत गाते हैं। बच्चे बड़े ही आनंदपूर्वक इन आवाज़ मधुर ध्वनियों का आनंद लेते हैं। Now come to the second stanza. Old John with white hair does laugh away care, sitting under the oak among the old folk. They laugh at our play and soon they all say, such were the joys when we all girls and boys in our youth time were seen on the echoing green. उसके बाद एक सफ़ेद बाल वाला बुजुर्ग व्यक्ति जिसका नाम जॉन है, वह हंसता है बच्चों को खिलता हुआ देखकर। ओक के पेड़ के नीचे बैठा है वह अपने बुजुर्ग साथियों के साथ और अपने युवावस्था को याद करता है और बचपन की याद करता है कि जब
हम लोग बच्चे थे तो इसी प्रकार खेला करते थे। नाउ कम टू द थर्ड एंड लास्ट स्टैंजा, मूव टू द नेक्स्ट पेज। Till the little ones weary, no more can be merry. The sun does descend, and our sports have an end. Round the laps of their mothers, many sisters and brothers, like birds in their nest, are ready for rest, and sport no more seen on the darkening green. अंतिम छंद में कवि बच्चों का खेल समाप्त हो जाने का वर्णन करता है। दिन ढलने लगता है, सूर्य अस्त होने को आता है, बच्चे थके हुए होते हैं, अब उन्हें खेल में कोई आनंद नहीं आता। वे अपनी माँ की गोद में आराम करने के लिए चले जाते हैं, जैसे पक्षी अपने घोंसलों में आराम के लिए चले जाते हैं। अब कोई खेल बाकी नहीं रहता है। धीरे धीरे जिस तरह मनुष्य जन्म लेता है, बाल्यपन से युवावस्था की ओर बढ़ता है और अंत में बुढ़ापा, और बुढ़ापा के बाद जीवन का अंत हो जाता है, उसी प्रकार ये बच्चों का खेल समाप्त हो जाता है। बच्चे अपने घर को चले जाते हैं। आई थिंक यू विल हैव अंडरस्टूड एंड एंजॉयड द पोएम। वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो अगेन। टिल देन टेक केयर ऑफ योर हेल्थ। नमस्कार।